अस्सलाम वालेकुम सिस्टर्स एंड ब्रदर, वेलकम बैक टू द इंटरेस्टिंग वीडियो। सो गाइस, आज हम आपके लिए जी लाए हैं एक रिव्यू। तो रिव्यू इस चीज़ का जी, आज हम लाए हैं होंडा 125 2022 मॉडल का आपके लिए रिव्यू। हाँ यार, ये वीडियो काफ़ी लेट आ रहा है क्योंकि जो 22 मॉडल है काफ़ी टाइम का पाकिस्तान में लॉन्च हो चुका है, लेकिन रिव्यू काफ़ी लेट आ रहा है। वो इसलिए क्योंकि देखिए, जब बाइक नहीं आता है तो लोग उसकी स्टिकरिंग दिखाते हैं आपको और जो नए फंक्शन होते हैं वो दिखाते हैं, लेकिन वो ये नहीं दिखाते कि बाइक की परफॉर्मेंस कैसी है। हमने वो जो बाइक था ना, ये साथ हमारे यार एक भाई रहते हैं, उन्होंने लिया 22 मॉडल, तो मैंने भी चलाया है और मैं अपना एक्सपीरियंस एंड में आपको बताऊंगा कि वो चलाने में भी कैसा है। और बाकी आपको, हम गए थे एजेंसी में, वहाँ पे उसके हमने चेक की बाइक, तो जो जब लिया था तो वो भी वीडियो बनाई थी और लेना था तो मैंने कहा चलो जी वीडियो भी बनाते हैं। और माशाल्लाह आपको उधर हम साउंड टेस्ट भी करवाएंगे और बाकी लुक दिखाएंगे और दिखाएंगे कि बाइक में क्या चेंज हुए हैं। और अब टाइम वेस्ट नहीं करते, अब अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग भी यार बोर हो रहे होगे, लेकिन आज ये देखो ये क्या हो गया। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोग देखें जी जो नई लुक है होंडा 125 2022 मॉडल की। एंड पे बताएंगे आपको कि ये लेना चाहिए या नहीं, और ये भी बताएंगे आपको कि ये बाइक चलने में किस तरह का है। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। अभी का आप लोग, मैंने कहा फटाफट पहले ना आपको थोड़े यहाँ के सीन दिखा देते हैं। आप लोग ये देखें क्या माशाल्लाह खूबसूरत नज़ारे हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, राइट नाउ वी आर इन होंडा एजेंसी। आप देख सकते हैं मॉडल आ गए हैं 2022 मॉडल, ये होंडा CD70 का 2022 मॉडल। उसके बाद ये देखें आप लोग क्या लुक है, माशाल्लाह ये भी बहुत प्यारा है जी। और 2022 मॉडल तो मैं कहता हूँ माशाल्लाह इन्होंने एंड कर दिया है, अच्छा है, लेकिन यार अब इसकी असल क्वालिटी पे होता है। बाकी लुक वाइज जो इन्होंने न्यू स्टिकरिंग इसकी की है ना, तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी है। बाकी आप लोग ये चेक करें और लुक शुक देखें। बाकी आगे जाके आपको साउंड वगैरह चेक करवाते हैं। और ये देखें होंडा CD70 2022 मॉडल। तो ये जी पूरी लिस्ट इनकी, कैसे पहला होंडा बना, पहले होंडे से लगे वो आप लोग देख सकते हैं। अब जी हम 22 मॉडल को नीचे लेकर आ गए हैं और अब आप लोग देखें बाकी वीडियो। सो गाइज, जैसा कि आप लोगों ने जी अभी देखा 22 मॉडल, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी क्वालिटी की बात की जाए
तो बस ठीक है यार, पहले से इतनी ना खास है ना बुरी है, बस दरमियानी है। और चलाने में कैसा है मैं आपको बताता हूँ। ये बाइक मैं चलाया है, चलाने में जी पहले से सही बात है, कंफर्ट वाला हो गया, थोड़ा अच्छा माशाल्लाह हो गया है, कंफर्ट के मुकाबले में बेहतरीन हो गया एकदम, और चलाने में अच्छा हो गया, साउंड माशाल्लाह पहले से बेहतरीन। लेकिन एक बात का ये मसला कि यार देखो, अब ये कैश जो ये बाइक है ये 1,52,500 की है, ठीक है। लेकिन क्या है, सिर्फ स्टिकर चेंज हुए हैं, बाकी इन्होंने थोड़ा बहुत किया जो अपने हिसाब से। तो होंडा वालों को चाहिए थोड़ी शर्म करो, ठीक है भाई साहब। यार एक तो आप इतना महंगा देते हो, फिर स्टिकर चेंज करते हो। यार एक डिस्क ब्रेक दे दो, सेल्फ स्टार्ट का आपने जो निकाला है उसमें सिर्फ 5 गियर निकालने हैं, तो आप इसमें भी कोई डिस्क ब्रेक नहीं थी, तो डिस्क ब्रेक दो। और अगर यार जो लोग फैमिली के लेना चाहते हैं तो उनके लिए बेहतरीन है YBR 125Z, सेल्फ स्टार्ट, डिस्क ब्रेक, अलॉय रिम, कंफर्टेबल, 1,52,500 का होंडा 125। तो बाकी परफॉर्मेंस में भी पहले से माशाल्लाह बेहतरीन हो गया, लेकिन इनको चाहिए डिस्क ब्रेक दें तो अलॉय रिम दें, तब भी कोई बात बनेगी, वरना ये तो बस कैश हर साल में सिर्फ स्टिकर चेंज करते हैं। सो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अच्छे से कमेंट करो, और हाँ जो होंडा के लवर को ये वीडियो शेयर करो। मिलती है नेक्स्ट वीडियो व्लॉग से, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।